रखवानी कल मैंने वीडियो डाली थी रात में कि देखें जब तक मैं खुद नहीं देख लूंगा मुर्गी का क्या चल रहा है मसला, मैं उस हवाले से कुछ नहीं बोल सकता। मुझे अभी एक जगह से फ़ोन आई, एक जहां पली होती है मुर्गियां, वहां पर एक साहब ने बाड़ा जो होता है क्या, वहां से फ़ोन किया कि हमारे पास तकरीबन 20-25 मुर्गियां मर चुकी हैं इस बीमारी में और अभी भी कुछ ऐसी मुर्गियां हैं हमारे पास जिनके साथ ये बीमारी चल रही है। क्या बीमारी है भाई, दिखाओ वो मुर्गी को उठा के, हटा लो इनकी चेहरा ना है। लाएं, क्या होता है सिलसिला इसके अंदर? ये सर बस आँखों में आ जाते हैं, इसका सांस बंद हो जाता है, ये मर जाते हैं। ये जो आँख छोटी हो रही है जी, ये बंद हो जाएगी, बंद हो जाती हैं, दोनों आँखों से सांस बंद हो जाता है। और ये कितने अरसे में मरी हैं आपकी? 25 बहुत 30-35 मुर्गियाँ मर गए सर। कितने दिन में मरी हैं? बस कभी 2, कभी 3, कभी 4 जी। और उस तरफ से दिखाएं इसकी आँख, इसकी तरफ से अभी सही है, फिर भी ये बंद हो जाएगा। अच्छा, इधर भी एक जो दाना, दोनों आंखें बंद और सांस बंद हो जाता है इन लोगों को। ठीक है मेरे भाई। देखें भाई, मैं इंसाफ की शक्ल नहीं दिखा रहा आपको, इन्होंने मना किया। मैं सिर्फ गुजारिश करूंगा वीडियो दिखा के जो लोग भी ये जानवरों के मामलात देखते हैं ये लोगों को बताएं कि आया ये चीज़ क्या है। और पहले हम इसकी तस्वीरें देख रहे थे सोशल मीडिया, बिल्कुल यही तस्वीरें देख रहे थे कि मुर्गी की आंखें बंद हो रही हैं और वो दाने निकल रहे हैं, और ये बता रहे हैं कि इसके अंदर आंखें बंद हो जाती हैं और सांस बंद हो जाती है और उसके बाद मुर्गी मर जाती है। तो अगर ये कोई बीमारी है, मुर्गी में कोई वबा आई है तो लोगों को बताएं, और अगर कुछ नहीं है तो लोगों को बताएं। लोगों के इल्म होना चाहिए। लोग पहले बहुत मुसीबत ज़्यादा है, कोविड ने कमर तोड़ दी है, लोगों की बेरोजगारी, परेशानी, मुसीबतें, लोग बीमारियां झेल चुके हैं, लोग अपने प्यारों की दफना चुके हैं लोगों को। भाई लोगों के पास इलाज के पैसे नहीं थे। तो मैं फिर ये गुजारिश करूंगा उन तमाम इदारों से जिनकी जिम्मेदारी है, देखें क्या है, कौन सी बीमारी है। कोई नाम बताया गया अब तक इस बीमारी का? क्या ही है, किसी ने भी नाम नहीं बताया। इस वीडियो को लाजमी शेयर करना, लोगों तक पहुंच सके कि मुर्गी में भी कोई अजीब सी चीज़ सामने आ रही है।